मेरे 6 में पॉसिबल करना थोड़ा सा मुश्किल है। एंड थैंक गॉड कि उसके पहले ही ऑर्डर कर दिया था, क्योंकि उसके अगले ही दिन पीसी हॉट्स के प्राइस एंड फिर भी So this monitor is of 27-inch 2K monitor with 99% of sRGB, anti-glare display, best for color grading in this range. And PC components के अंदर मैंने चूज़ किया Intel Core i5 14400F, Corsair CX650 80+ bronze power supply, Asus B760M DDR5 support Wi-Fi motherboard, anti-sport mousepad and RTX 3060 of Nextron Gaming with 12GB of VRAM, Deepcool LD 240mm liquid cooler। और ये सारी चीज़ें पीसी के अंदर ऑलरेडी फिट हो चुकी है। तो पीसी देखने से पहले हम सबसे पहले मॉनिटर को सेटअप कर लेते हैं। ओके सो मॉनिटर सेटअप हो चुका है, अब बारी है कैबिनेट की। सो पीसी में मैंने चूज़ किया है रैम 16GB DDR5 एंड 1TB ऑफ SSD। अब मुझे पता है तुम क्या सोच रहे हो, पहली बार तो मैं भी शौक हुआ था कि RTX की जगह GTX 3060 लिखा हुआ है, लेकिन पीसी ऑन होने के बाद सब चीज़ क्लियर हो गया। एंड दिस कैबिनेट कम्स विद 10 बिल्ड इन RGB फैंस, तो ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम तो होने नहीं वाली है, लेकिन फिर भी हम ग्लास से वो प्लास्टिक झील को हटा लेते हैं ताकि वो गर्म होकर चिपक ना जाए। तो पीसी को मॉनिटर से कनेक्ट कर लेते हैं और ऑन करके देखते हैं।